أعوذ أعوذ بالله من بالله من الشيطان الشيطان الرجيم. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة رب ربك فحدث. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا صدق الله العظيم. حنیف صاحب کلام پاک کے لیے نعت شریف کے لیے تشریف لاتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجمل کا ما اجمل کا ما احسن کا کتھے میرے علی کتھے تیری ثنا جی کتھے میرے علی کتھے تیری ثنا مشتاق اکی کتھے جا لڑیاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس سورت نو میں جانا کھا اس سورت نو میں جانا کھا جانا کھا کہ جانے جہانا کھا سچ آکھا تے رب دی میں شانا کھا سچ آکھا تے رب دی میں شانا کھا جس شان تو شانا ہے سب بنیاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مکھ چند بدر شاشانی ہے مکھ چند بدر شاشانی ہے مت چمک دلا نورانی کالی زلف تے آنکھ مستانی کالی زلف تے آنکھ مستانی مہمور اکی ان مدبریاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الف اللہ تے چمبے دی بوٹی میرے من مرشد وچ لائی تے نبی سواپ دا پانی ملے آ تے جان آئی ہوں
जन मेरा पुरजे पुरजे ते ज्यों दर्जी दिया लीरा इना लीरा दी गल कफनी पाके तेरल संग फकीरा ते बगदाद शहर दे टुकड़े मंग सा ते कर सामीरा मीरा ते बगदाद शहर दी की ये निशानी ते उचिया उस देश की वसना यारा ते जिथे यार नजर ना आवे अभी कलामे पाक के लिए तशरीफ़ लाते हैं खुर्शीद साहब अपनी खूबसूरत आवाज़ में और खूबसूरत अंदाज में। सल्लल्लाहु अलैका या एडिया गूड़िया जगते छावा तुर जावन जदू बाप ते मुड़ के लभदे नहीं हाय तुर जावन जदू बाप ते मुड़ के लभदे नहीं ओ कम इक दोस्दा आखां तेनू कर जावी बस बाप दे मरन तू पहला पहला मर जावी ओ कम इक दोस्दा आखां तेनू कर जावी बस बाप दे मरन तू पहला पहला मर जावी नहीं ते जग उते फिर मरन नू थावां लभदियां नहीं हाए जग उते फिर मरन नू थावां लभदियां नहीं तुर जावन जदू बाप ते मुड़ के लभदे नहीं हाए तुर जावन जदू बाप ते मुड़ के लभदे नहीं ओ मादा शाकर अंत वछोरा सहनाए फिर आप ही डिगना आप ही उठना पैनाए मेरा पुत बिस्मिला दिया मेरा पुत बिस्मिला दिया नेक सला सदावा लभदियां नहीं तुर जावन जदू बाप ते मुड़ के लभदे नहीं हाए तुर जावन जदू बाप ते मुड़ के लभदे नहीं एडियां गूड़ियां जगते छावां लभदियां नहीं
तुर जावन जदू बाप ते मुड़ के लभदे नहीं मां मरे ते पेके मुक गए प्यो मरे कर वेला शाला मरन ना वीर किसे दे ते उजड़ जांदा जे मेला ओ बाप मरे ते सिर नंगा मरन कंड हाली मावा बाद मुहम्मद बख्शा अज कौन करे रखवाली मावा बाद मुहम्मद बख्शा अज कौन करे रखवाली ओ सैया नाल ओ मैं खेडन गईया ते टूट गईया मेरिया वंगा ते मां हुंदी ते और चढ़ांदी ते प्यो तू मंग दी संगा मां हुंदी ते और चढ़ांदी ते प्यो तू मंग दी संगा जी पाई पाईयां दे दर्दी हुंदे जे पाई पाईयां दियां बावां जे प्यो जे सिर दा ताज मुहम्मद ते मावां ठंडियां छावां जे प्यो जे सिर दा ताज मुहम्मद ते मावां ठंडियां छावां ओ लै ओ यार हवाले रब दे ते मुड़ मिल लै इक वारी इस मिलने नू तू याद करें सैं ते रो सैं उम्रां सारी इस मिलने नू तू याद करें सैं ते रो सैं उम्रां सारी ऐ हो दुआ ओ मेरी या मौला ओ ना मरन कदे भी मावां सजना बाद मुहम्मद बख्शा अज कौन करे रखवाली सजना बाद मुहम्मद बख्शा अज कौन करे रखवाली ओ जिन्ना दे ओ मर गए बाप ओ चैन उनानू नावे ओ जद भी कोई ओ ठोकर लग गई ओ प्यो दी याद सतावे ओ जद भी कोई ठोकर लग गई ओ प्यो दी याद सतावे ओ दुखिए दा ओ दुख दुखिया जाने ओ सुखिए नू की हबरा ओ सजन जिना दे
ओ सजन जिना दे मौत ने मारे ओ रो रो तक तक कबरां सजन जिना दे मौत ने मारे ओ रो रो तक तक कबरां माशाल्लाह खुर्शीद साहब दिल की गहराई से और बहुत दुखी अंदाज से अपना कलाम पेश कर रहे थे। अभी कलाम के लिए तशरीफ लाते हैं इकबाल सैफी साहब। सल्लल्लाहु अलैहि رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حصول برکت کے لیے تمامی احباب محبت سے درود پاک پڑھ لیجیے پڑھیے صلی اللہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ इश्क तेरा ना अगर मेरा मसीहा होता मैं भी गुमराह के वीरानों में खोया होता और काश ये आंख तेरी राह के तिनके चुनती दिल तेरे शहर की गलियों में सुलगता होता और खाक होता तो खाक होता तो हवाओं से लिपट कर आजम आस्ताना शाये लौलाक पे पहुंचा होता और कहता कि शहर तहबा में मेरी खाक उड़ा दी जाए शहर तहबा में मेरी खाक उड़ा दी जाए जी शहर तहबा में मेरी खाक उड़ा दी पी के ये बादाए इरफान मदीने में रहे हो के आका का सना खान मदीने में रहे बस यही दिल का है अरमान मदीने में रहे मुझ खताकार सा इंसान मदीने में रहे फिर शहर तैबा में मेरी खाक उड़ा दी जाए शहर तैबा में
मुजरिम हूँ सरेआम सजा दी जाए एक मुजरिम लखवारी मैं तौबा पन्नी ते मैं अबे इतबारा फिर भी सोने कर्म तेरे दिया आसा रखण वाला एक मुजरिम सरेआम सजा दी जाए शहर तैबा में मेरी खाक उड़ा दी जाए। और ये मदीने के छलक पड़ते ये मदीने के इलावा भी छलक पड़ते हैं मेरे हर अश्क पे पाबंदी लगा दी जाए मेरे हर अश्क पे पाबंदी लगा दी जाए बस शहरे तैबा में मेरी खाक उड़ा दी जाए। मैंने देखे हैं मदीने के परिंदे घर में किए सुभान मैंने देखे परिंदे घर में मेरे इस ख्वाब की ताबीर बता दी जाए मेरे इस ख्वाब किताबीर बता दी जाए शहर तैबा में मेरी खाक उड़ा दी जाए। और कितने जख्मों अदालत करया
बड़ा ही कमाल का शेर, क्या खूब लिखा। अल्लाह करीम करोड़ों रहमतें फरमाए। जनाबे रियाज हुसैन चौधरी रहमतुल्लाह अलैह सपूते सियालकोट, उनकी लहदे अनवर पर कैसा नुस्खा अता फरमाया, सुनिए। जब कलम टूट के गिर जाए अदालत करे आज तो उनके दरबार की जंजीर हिला दी जाए, उनके दरबार की जंजीर हिला दी जाए, शहर तैबा खाक उड़ा दी जाए, एक मुजरिम हूँ सरे आम सजा दी जाए। हलम हा शुमार करते हैं सब, लम्हालम हा शुमार करते हैं, लम्हालम हा शुमार। तमामी अहबाब मिलके मेरे साथ पढ़ लीजिए, कह लीजिए। लम्हा लम्हा शुमार करते हैं, लम्हा लम्हा करते, लम्हा लम्हा करते हैं, आका आपका इंतजार करते हैं, आपका इंतजार करते हैं, आपका इंतजार करते हैं, लम्हा लम्हा शुमार करते हैं। और मैं खता बार बार करता हूँ, खता बार बार करता हूँ, वो करम बार बार करते हैं, वो करम बार बार करते हैं, वो करम बार बार कर। और कुछ भी नहीं है दामन में, कहिए सुभान अल्लाह। और कुछ भी नहीं है दामन में, कुछ भी नहीं है
दामन में बस कमली वाले से प्यार करते हैं, कमली वाले से प्यार करते हैं, हम कमली वाले से प्यार कर लम्हा कमली वाले से प्यार करते हैं, कमली वाले से प्यार करते और उस पे राजी खुदा की जात हुई, उन पे राजी खुदा की जात हुई, मुस्तफा से जो प्यार करते हैं, मुस्तफा से जो प्यार करते हैं, लम्हा लम्हा शुमार करते हैं उनकी बातें, उनकी बातें सदा करेंगे हम, अजी लोग बातें हजार करते हैं, लोग बातें हजार करते हैं, लम्हा लम्हा शुमार करते हैं, आपका इंतजार करते हैं और उनके दर का फकीर हूँ जिनकी आजम की प्यासानू दस नाए, एवें दिल प्या साडा खसना, सानू केड़ा काबा दसना है, साडा काबा यार दिया गलियां उनके दर का फकीर हूँ जिनकी चाकरी ताजदार करते हैं, लम्हा लम्हा शुमार करते हैं, आपका इंतजार करते हैं और उनके गम में ज़हूरी ज़हूरी चैन मिले, चारागर बेकरार करते हैं, चारागर बेकरार करते हैं, लम्हा लम्हा शुमार करते हैं, आपका इंतजार करते हैं। एक कलाम का कहा है मेरे भाई ने,
वो पेश करूंगा। एक दफा मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़ लीजिए। पढ़िए सलात आज खुदा ने अर्श ते माही बुला के वेखिया, आज खुदा ने अर्श ते माही बुला के वे, आज खुदा ने अर्श ते माही बुला के वेखिया, फिर मुस्तफा ने भी खुदा नू कोल जाके वेखिया, मुस्तफा ने भी खुदा नू कोल जाके वेखिया, अज खुदा ने अर्श ते माही बुला के वेखिया। मरहबा सले अला पूरा ते मलका आखिया, मरहबा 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 या नबी, मरहबा मरहबा हूरा ने किया, मलका ने किया, धरती ने किया, फलका ने किया, मरहबा हूरा ने किया, मलका ने किया, धरती ने किया, फलका ने किया, चा नाल सजन एहो रब ने किया, जो रब ने किया ओ सबने किया, किड्डा सोना किता इस्तकबाल सोने माही दा, सानू ही ए सजनो जरूर कहना चाहिदा, मरहबा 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 रब के आयामद रब के आयामद, आज मेरे सोने माही दिए रब के आयामद, आज मेरे सोने माही दिए, मेनू एहो नूरियो आवाज आनी चाहिदी है, मरहबा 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 सले अला पूरा ते मलका आखिया, सबने महबूबे इलाही सर झुका के वेखिया, सबने महबूबे इलाही सर झुका के वेखिया, आज खुदा ने अर्श ते माही बुला के वेखिया। फिर की होया समात फरमाओ, सज गया अर्शे उला
चार संत महका रच गईया सज गया अर्श उला हर संत महका रच गईया जद मुहम्मद मुस्तफा ने मुस्कुरा के वे के आ जद मुहम्मद मुस्तफा ने मुस्कुरा के वे के आ आज खुदा ने अर्श ते माही बुला के वे क्या की उदो मंजर होवेगा बारगाहे इश्क विच की उदो मंजर होवेगा बारगाहे इश्क विच यार नू जद यार ने नजरां जमा के वेखिया यार नू जद यार ने नजरां जमा के वेखिया आज खुदा ने अर्श ते माही बुला के वेखिया फिर हो गए नेड़े मैं सदके और नेड़े हो गए खुद खुदा ने यार नू परदा हटा के वे के आज खुदा ने अर्श ते माही बुला के वेखिया किंज गया ओ कीवे गया अर्शाते सोना क्यों असी है सोचिए किंज गया अर्शाते सोना क्यों असी है सोचिए ए सजन रब जान दाया जिसने जाके वे किया ए सजन रब जान दाया जिसने जाके वे किया आज खुदा ने अर्श दे माही बुला के वेखिया मुस्तफा ने वी खुदा नू कोल जाके वेखिया अपनी खूबसूरत आवाज में सैफी साहब कलाम पढ़ रहे थे और अभी आपके सामने जिशान साहब अपना कलाम पेश करने के लिए तशरीफ लाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम
اللهم صل على سيدنا محمد وعليه وإطراته بأداد كل معلوم اللاقا استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. میرے بابا جی حضور صوفی برکت علی علیہ الرحمہ آپ نے آقا علیہ السلام کی حدیث شریف کو کوٹ فرمائی کہ کچھ لوگ دنیا میں گناہگار فوت ہو جائیں گے لیکن جب قیامت والے دن اٹھائے جائیں گے تو وہ بخشے ہوئے ہوں گے اور اگر جنتی ہوں گے تو اللہ ان کے درجات بلند کرتا جائے گا. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک شخص دنیا میں گناہگار فوت ہو گیا اور قیامت والے دن اٹھایا جائے گا تو وہ بخشا ہوا ہوگا؟ آپ نے فرمایا وہ شخص جو اپنے پیچھے نیک اولاد چھوڑ گئے. وہی اولاد جب نماز میں پڑھے گی نا ربنا اغفر لی والی والی تیا اے میرے اللہ میری تے میرے ماں باپ دی بخشش فرما. فرمایا پھر رب دے درجات بلند نہیں کرے. اور وہ دکھائی دے رہا ہے کہ بھائی صاحب نے جیسے اہتمام کیا اپنے والد صاحب کی اصال ثواب کے لیے اور خود ہی ہجر کا سما بنا لیا. تو میں بھی ہجر پیش کروں گا. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب جدائی وچ دن رات بہائے جا دینے اکھیاں دے جدائی وچ دن رات بہائے جان دینے ہوش بستانو محبوباں دے دیدار کرائے جان دینے اکھیاں دے نیر جدا کٹ لے اور تا مصر دیا ایتھے بن دیکھے آ او دے نام تو لکھاں سیس کٹائے جا دیکھے او دے نام تو لکھاں سیس کٹائے جان دینے
बारी मरने तो पहला मारदा है इश्क ज़हूरी कई बारी मरने तो पहला मारदा है के दुख सह के भी महबूबा दे सोनाज उठाए जान दे तन मेरा कंगी होवे ते मैं जुल्फ हुजूर दीवावा पोश मेरी बन जाए जुत्ती ते मैं यार दे पैरियां ते जे सोना ओ मेरे दुख विच राजी ते मैं सुख नू चुल्ले पावा ओ गुलाम दिस पवे सोना ते उनू रो रो हाल सुना ते मैनू अपनी राविच सुल्ताना ओ बस नैन वछाण लई रख ले कमी रख दे ते मैनू नसब डसान ले रख ले हर सफर दे विच है लजपाला ओ मैनू नाल ले जान ले रख ले पावे हाकिम पर हाकिम नो नालैन उठान ले रख ते नहीं आया मेरा दिल बरमाही ओया वे बोल ना झूठे आकावा तू झूठा तेरे बोल भी झूठे तेनू ताड़ी मार उड़ावा पर जे पक्की खबर मिलन दी देवे ओ तेनू कुट कुट चूरिया पावा आ सरदार करा जा दीदा ओ किते रोंदी ना मर जा खुश बस्तानू महबूबा दे दीदार कराए जा देने और दो शार नसीबा वालियानू यार दे दीदार होंदे ने नसीबा वा दार होंदे ने तड़प दे ने जो अज यारो
कल दरबार होंदे ने हुसैन बने अली दसिया लुटा के गर्दा गर सारा हुसैन इब्ने अली दसिया लुटा के गर्दा गर सारा रज़ा जे यार दी होवे कदों इनकार होंदे ने गुनाहगारा गरीबां लई दिने राती दुआ करे इनू कहंदे ने गमखारी ते इंज गमखार होंदे ने नसीबां वालियां नू यार दे दीदार होंदे ने तड़प देने जो अज यारो ओ कल दरबार होंदे ने माशाल्लाह बड़े खूबसूरत अंदाज में कलाम पढ़ रहे थे सैफी साहब ने एक कलाम पढ़ा है जिसमें मेराज शरीफ को वाकई की में रोशनी डाली है उन्होंने और मेराज शरीफ हालिया ही गुजरी है और आज दो शाबान और फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह का महीना है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के अंदर कसरत से रोज़ा रखा करते थे इसलिए कि रोज़ों की मशक हो जाती थी कि रमज़ान शरीफ में जो रोज़े रखे जाते हैं। वैसे भी मसनून अमल ये है कि हर सोमवार और हर जुमेरात का रोज़ा इसका एहतमाम एक अच्छा कदम है, सुन्नत है और मदीना पाक में अब भी वहाँ ये बिल्कुल आम रवाज है कि हर सोमवार हर जुमेरात का रोज़ा अक्सर लोग वहाँ रखते हैं और हमें भी चाहिए कि ये नफली रोज़े जो हैं इनका भी एहतमाम करना चाहिए और ऐसे ही हर नमाज के साथ कम अज़ कम दो नफल हमें पढ़ने चाहिए। अगर हमारी फ़र्ज इबादात में कोई कमी कोताही रह जाए तो वो नफलों से लेकर वो पूरी की जाएगी, इसलिए नवाफिल का भी एहतमाम करना चाहिए। जैसे ज़कात फ़र्ज है हमें नफली सदका भी करना चाहिए। रमज़ान शरीफ के रोज़े फ़र्ज हैं तो फरमाया कि ये जो फराइज हैं या युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह फरमाया कि ऐ लोगो जो ईमान और तक्वा इख्तियार करो तो फिर फरमाया कि ये जो रोज़े रखे जाते हैं इनका हासिल भी ये है कि बंदा तक्वा इख्तियार करे और तक्वा क्या है जैसे बुजुर्गों ने इसको एक अच्छे अंदाज में ये फरमाया है कि जैसे झाड़ियाँ हो ना घना जंगल हो वहाँ से बंदे ने गुजरना हो और वहाँ कांटेदार दरख्त भी हो झाड़ियाँ हो तो वहाँ से अपने कपड़े बचा के वहाँ से निकलना भी है और अपने कपड़े भी बचाने हैं। तो फरमाया कि ये जो दुनिया है ये दारुल अमल है, यहाँ रहते हुए हमने ये जो सफ़र है हमारा ये हमने करना भी है और अपने आप को गुनाहों से बचा बचा के
इंसान खताकार है, गुनाहगार है, कदम कदम पे हम गुनाह करते हैं, तो अल्लाह की ज़ात बड़ी रहीम और करीम साथ है, गफूर और रहीम भी है। और ये अल्लाह की ज़ात, ये जो रहीम अर रहमान रहीम, ये अल्लाह की बहुत बड़ी एक सिफ्त है। जैसे बच्चा होता है ना रहम के अंदर, तो वो एक हिफाजत में होता है, उसको अल्लाह वहीं खुराक भी देते हैं सब कुछ। और रहम और रहीम ये लफ्ज मिलते जुलते हैं। रहम का मतलब है कि रहीम को झुक कर उसका ख्याल, कि बंदे का ख्याल और बंदे के लिए अल्लाह पाक ने बड़े ही मौके फराहम फरमाए हैं कि बंदा मुझसे मांगे और मुझसे माफी मांगे, मैं उसको माफ करूं। लेकिन हम गुनाहगार हैं और हमारी हालत ये है कि हम ना तो मस्जिदों को आबाद करते हैं, हमारे घरों में भी इन चीज़ों का अहतमाम नहीं होता, कुरान पाक की तिलावत का अहतमाम बहुत कम होता है। इसलिए हमें चाहिए कि अपने घरों में भी नमाज और तिलावत का अहतमाम हमें करना चाहिए, और हमें अपने बच्चों को भी यही तरबियत करनी चाहिए कि नमाज का अहतमाम, कुरान पाक की तिलावत का अहतमाम, जिक्र व अज़कार का अहतमाम, दरूद शरीफ कसरत से पढ़ने का अहतमाम, हर दुख का इलाज, हर दर्द का इलाज दरूद शरीफ है। इसलिए जितना भी हो इसका इहतमाम करना चाहिए। तो लिहाजा फरमाया इन्नमल हयातुद दुनिया लाइबुम वलहव, दुनिया की जो जिंदगी है लाहो लाब है, एक जहरी जीनत है, लेकिन असल जो घर है वो आगे है, हमारा ये सफर जारी है। तो अभी 10 मिनट के लिए ये कमर साहब अपना थोड़ा बयान करते हैं, उसके बाद फिर सलाम पढ़ते हैं, फिर दुआ का। हताब हतूब ते अल्लाह दी सपुर्द, क्योंकि मरा शिवदा उन्होंने डिजिटल किस्म दा सूफी साहब ने बयान कर छड़िया, वो दैट्स क्लियर। फिर अगो शबान मुजम दा मक्खन साहब फरमांदे ने कि असी महफिल करावांगे ते तरीके नाल जिहड़ा ना वो पेश करांगे दोवें बयान, ते लिहाजा माशाल्लाह ये सारा जिहड़ा ना सैले सुआब मियां जवेद साहब ने, ते उन्होंने सैले सुआब असी खत्म मजबूत पढ़ लगे, तो सुभान अल्लाह कहना। उस तो बाद फिर मक्खन साहब ने दोषी पढ़ना है, दुआ खैर फरमानी है, जिहड़ी किस्मत होएगा दुआ मांग। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم
अलिफ लाम मीम ذالکل کتاب لا ریب فیہ ھدى للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون اولئک علی ھدی من ربهم واولئک هم المفلحون وإلهکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم ان رحمۃ اللہ قریب من المحسنین وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا ما كان محمد نبا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ودائعا الى الله باذنه وسراجا منيرا قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه محبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وصحابه سيدنا محمد وبارك وسلم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وصحابه سيدنا محمد وبارك وسلم صل عليه صحابي اجمعين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا و مولانا محمد و صحابه سيدنا و مولانا محمد و زواج سيدنا و مولانا محمد و بنات سيدنا و مولانا محمد و خلفاء سيدنا و مولانا محمد و شهداء سيدنا و مولانا محمد و اولياء سيدنا و مولانا محمد و علماء حق اهل سنت سيدنا و مولانا محمد و بارك وسلم صلی علیہ اللهم صل علی محمد و آل محمد كما صليت علی ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وأهله اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا إله العالمين جو کچھ کلمات طیبہ پڑھی گئی ہیں عشاء سے لے کر اب تک مولا وہ قبول فرما جو کچھ ناتحان ناتحانی کی ہے قاریوں نے تلاوت کی ہے بزرگوں نے دروشی پڑھا ہے دوستوں نے دروشی پڑھا ہے الحمد للہ سورہ فاتحہ پڑھی ہے یا اللہ جو کچھ بھی پڑھا ہے حاضر خدمت ہے ہم سب سے پہلے آپ کی قہار جبار ستار غفار غفور رحیم رحمان علا کل شان قدیر مالک یوم الدین ذوالجلال والاکرام کی بارگاہ پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما نبی پاک صاحب الاولاد حضور جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پوچھا یا اللہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تفضیل کر کے آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جتنے بھی کلمہ گو فوشل کار ہیں سب کی روح کو صحت و عافیت پہنچا اور ذرا مزید جو ہے نا انہوں نے بھیجا ہے کہ پہلا کلمہ کھلا کہ وہ سبحان اللہ استغفار 25,000 مرتبہ کہو سبحان اللہ اس کے بعد بھی جو رہا نا یا قیوم 25,000 مرتبہ سبحان اللہ اللہم اجرنی من النار 25,000 مرتبہ کہیے سبحان اللہ تہاڈی آواز بڑی بٹھی ہے اپنے موجودگی کا ثبوت دیو کہو سبحان اللہ یا حفیظو یا سلامو 25,000 مرتبہ کہو سبحان اللہ یہ قرآن پاک 5 کہو سبحان اللہ اس کے بعد جو نا 24,000 مرتبہ 24 قرآن پاک پڑھے گئے ہیں میاں صاحب کے سیل صاحب کے لیے قاری صاحب نے ماشاءاللہ قائد دو صاحب دعا گو ہیں انہوں نے 24 قرآن پاک بھیجے ہیں اللہ پاک ان کے جو ہے نا وہ نامال میں درج کرتے ہیں میاں جوید صاحب کے قبول فرما یا اللہ نبی پاک علیہ السلام کی تفضیل کر کے آپ کے والدین کریم میں نہیں رہ
तुआरन साहबजादियाँ साहबजादे अजवा जे मुतारात अहले बै शुहदा करबला शुहदे हुन शुहदहन ऐ शुदर बदर की रूह को सहसवाम चयो कुल अंबिया कराम कुल शुहदा कुल सालिहिन कुल ताबिन तब ताबिन कुल औलिया अल्लाह रहमतुल्लाह तआला अलैहि की रूह को सहसवाम चा बेलसूस अम्मा शस्दीका अतीका रजी अल्लाह तआला अन्हा की रूह को सहसवाम चा बेलसूस पैंटन पाक अलैहि सलाम की रूह को सहसवाम चा अहले बै सलाम उल्लाह अलैहि की रूह को सहसवाम चा साहबा कराम की रूह को सहसवाम चा या अल्लाह नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम की फैल करके 1,24,000 पैगंबर की रूह को सहसवाम चा या अल्लाह इमामुल हक दाता साहब गौसिया आजम की रूह सहसवाम चा या अल्लाह दैट स्पेशलिस्ट हमारे बड़े ही प्यारे दोस्त आशिक़े रसूल दरवेशी आले सुन्नत जनाब जवेद मोहम्मद जवेद साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैहि की रूह को सहसवाम चा या अल्लाह इनके वालिद साहब ताजदीन ठेकेदार जिनके नाम से ताजपुर है उनकी रूह को सहसवाम चा या अल्लाह मियाँ साहब के जवेद साहब के नानके उदाद के हाकम साहिब मल्लेदार जितने भी फौजशुदगान हैं सब की रूह को सहसवाम चा या अल्लाह जितने हजरात आए हैं जो स्टेज पे बुजुर्ग भी बैठे हैं नौजवान भी हैं बच्चे भी हैं या अल्लाह इनके रिश्तेदार कराबतदार मल्लेदार हाकम साहिब जितने भी फौजशुदगान हैं सब की रूह को सहसवाम चा सब का आना जाना बैठना बिठाना अपनी बारगाह में कबूल फरमा या अल्लाह नबी पाक अलैहिस्सलाम की फैल करके सब को बाजगाना नमाज कुरान दुरूद व सलाम पढ़ने की तौफीक ता फरमा या अल्लाह जो कुछ कारी साहब ने लेक्चर दिया है इनको शुबान मौज़म के बारे में कि कौल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अश्शबान शाहरी व रमजान शाहरुल्लाह शबान मेरा महीना है और रमजान अल्लाह का महीना है महीने सारे रब दे ने लेकिन जिस महीने नु मेरा आका फरमा दे ए मेरा मेरा महीना है तो फिर तैयार होया कि ना फिर मुख्तारे कुल मन्ना पैना है क्योंकि इन्ना तो इन्ना कल कौसर सोने तेनों हर किस्म दियाँ कसरत ता फरमा छियां ने या अल्लाह सब नु इस महीने दे विच नफल पढ़न दी तौफीक ता फरमा या अल्लाह सब नु बाजगाना नमाज पढ़न दी तौफीक ता फरमा या अल्लाह नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम दी फैल करके उन जितने भी मियां साहब दे जवेद साहब दे साहबजादे ने सब नु हज भी करा कवो आमीन उमरा भी करा करो आमीन या अल्लाह नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम दी फैल करके इन्हां दे घर होण का बरकता नाज़िल फरमा या अल्लाह जिहड़ा हलाल पूरा होया या अल्लाह नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम दी फैल करके जां जख्म लग्गा अपनी रहमत नाल पूरा फरमा या अल्लाह नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम दी फैल करके आका पाक अलैहि सलातो व सलाम दी कुल उम्मत दी बख्शीश फरमा या अल्लाह सब दा आना जाना बैठना बिठाना अपनी बारगाह विच कबूल फरमा या अल्लाह जितने भी साडे अहल सुन्नत जमात कारी मौलवी हाफिज पीर फकीर कुतुब अब्दाल कलंदर फौजशुदगान ने सब दी बख्शीश फरमा या अल्लाह साडे मुल्क पाकिस्तान दी भी हैर फरमा इलाही सलाम का बोल बाला फरमा कुफार को मगलूब फरमा यहूद हनूद नसारा की स्कीमों को फेल फरमा दुश्मन ने सलाम की स्कीमों को फेल फरमा दुश्मन ने पाकिस्तान के नापाक रादों को हक में मिला अहल सुन्नत जमात सहाबा अहले बैत औलिया अल्लाह का हक मसलक इस मसलक पे इस्तकामत ता फरमा मुल्क पाकिस्तान की हैर फरमा मुल्क पाकिस्तान के अंदर निजामे मुस्तफा की बहार देखनी नसीब फरमा या अल्लाह कब्र में सवालात के जवाब देने की तौफीक ता फरमा नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पहचानने की तौफीक ता फरमा कब्र में सरकार आए तो मैं कदमों पे गिरूं कब्र में सरकार आए तो मैं कदमों पे गिरूं घर फरिश्ते मुझको उठाएं तो मैं उनसे यूं कहूं ऐ फरिश्तों मैं क्यों उठूं सुपाया ना से अरे मर के पहुंचा हूं इस दुर्बा के वास्ते इलाही जलवा मुस्तफा हो लबो पे दुरूद व सलाम हो मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते खुलिया सल्ला अला कहते कहते या अल्लाह फिर दुआ करने हैं मियाँ मोहम्मद जवेद साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैहि इस सैले सवाब की महफिल से जाइए या अल्लाह कबूल फरमा सब दा आना जना बैठना फरना कबूल फरमा या अल्लाह आका पाक अलैहि सलातो व सलाम दी कुल उम्मत बख्शी फरमा या इलाही रहम फरमा मुस्तफा के वास्ते या रसूल अल्लाह करम कीजिए हुदा के वास्ते इलाही मुश्किल हल कीजिए शाह मुश्किल खुशहा अली के वास्ते कर भलाए रद शहीद मौला हुसैन के वास्ते शाह मरदम शेर यजदम कुवत परवरदिगार लाफता इल्ला अलीला सैफ इल्ला जुल्फकार इलाही दिखा दे मदीना वो कैसी बस्ती है जहाँ हर वक्त मौला तेरी रहमत बरसती है इलाही भक्के बनी फातिमा के बारे कोली माँ कुरी हातिमा अगर दावत तुमरज को इंदर कबूल मनो दस्त धाम आने आले रसूल शिफाएं बीमारा हलासिये करत दारा राह मुसाफरा हैर फताई सलाम शिकस कुफार कलमा मंजूर सब बलाए हो दूर जब दमे वापस हो या अल्लाह लपे हो ला इला इल्ला हक ला इलाहा
इल्लाह है मोहम्मद पाक रसूलुल्लाह है मोहम्मद सरवर सल्लल्लाह है मोहम्मद नबी जी रसूलुल्लाह इस कलमे दराज न्यारे ने इस डुबदे बेड़े तारे ने सानू दसिया है नबी प्यारे ने पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सैयद या रसूल अल्लाह व अला अलिका व सहाबिका या सैयद या हबीब अल्लाह व सल्लल्लाहु तआला अला रसूलिल करीम व नूरे अर्शही व ज़ीनते फर्शही व कासमे रिज़्क़ही सैयदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सहाबी आले बैतही अजमईन रहमतिका या अरहम राहिमीन बाक़ी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।